तो ये है लॉजिटेक का G102 बजट माउस जो कि तुमको देखने को मिलेगा 1200 रुपए से लेके 2000 के अंदर। तो क्या है स्टिल वर्थ इट है या नहीं, चलो देखते हैं। इसमें तुमको मिलेगा 8K DPI जो कि एक अच्छी चीज है। इसमें तुमको मिलेगा RGB लाइटिंग विथ 16.8 मिलियन कलर जो कि तुमको इसके सॉफ्टवेयर में देखने को मिल जाएगा। इसमें तुमको 1 ms का रेस्पॉन्स टाइम देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही फास्ट है। और ये तुमको लाइट वेट देखने को मिलेगा, इसका वेट बस 85 ग्राम से। और इसकी डाउन साइड ये है कि तुमको ये बस वायर्ड मिलेगा और इसमें प्लास्टिक बेसिक बिल्ड देखने को मिल जाएगा। बाकी ये प्राइस के हिसाब से सही है कैजुअल गेमिंग के लिए। तो तुम्हारा अगर बजट 1000-1500 में फिक्स है तो तुम ये ले सकते हो, बट तुम्हारा बजट अगर थोड़ा हाई हो सकता है तो तुमको इसमें से भी बेटर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।